हाय गाइस, टेकी आरके में आज आपका स्वागत है। आज हम करेंगे अनबॉक्सिंग MI1 की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गाइस मैं आपको पहले ही बता दूं, मैंने इसे अनबॉक्स करके वापस बॉक्स में कर दिया है ताकि आपको सब सेट करके मैं आपको दिखा सकूं। जैसा कि आप देख सकते हैं MI का पिक आपको मिल जाता है आगे। MI Android 1 गूगल की तरफ से और MI की तरफ से है ये। डुअल कैमरा एंड प्योर एंड्रॉइड, स्नैपड्रैगन 625 5.5 फुल HD डिस्प्ले आपको मिलता है। ब्लैक कलर में है ये। 4 gigs ऑफ रैम, 64 gigs ऑफ इंटरनल स्टोरेज। तो ये देखते हैं बाकी बॉक्स के अंदर क्या है। तो हम साइड में रख देते हैं। ये आपको मिलता है MI की तरफ से ये हैंडसेट। मेटल बॉडी है, फुल डिजाइन। पीछे आपको फिंगरप्रिंट सेंसर, डुअल कैमरा, फ्लैश, आगे आपको IR ब्लास्टर। साइड में देखो तो आपको वॉल्यूम की अप एंड डाउन, पावर बटन, USB-C टाइप चार्जिंग पोर्ट, 3.5 mm जैक, आपको ये स्पीकर्स। बाकी देख लेते हैं इन द बॉक्स क्या क्या है। इसको हम साइड रख देते हैं। यहाँ आपको मिलता है सिम रिमूविंग टूल किट। तो वापस रख देते हैं गाइस इन द बॉक्स। यहाँ आपको USB-C टाइप चार्जर मिल जाता है आपको यहाँ पे। साइड में रख देते हैं। बाकी इसके कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं MI1 के, रेडमी स्टार्टअप गाइड्स, हम साइड में रखते हैं। और अदर हैंड यहाँ आपको चार्जर मिल जाता है। इसे साइड में रख के सारे चीजों को। तो गाइस मैं इसे बूट करने वाला हूं। हम साइड रख देते हैं गाइस। तो गाइस फाइनली डिवाइस हमारा बूट हो चुका है। देखा जाए यहाँ आपको एंड्रॉइड नोगट मिलता है 7.0। आइए सेटिंग में जाके इसके देख सकते हैं हम लोग। एंड्रॉइड वर्जन 7.1.2 आपको एंड्रॉइड नोगट के साथ। और मैंने इसमें कोई सिम कार्ड नहीं लगाया है गाइस। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज। पसंद आए तो लाइक जरूर करिए, सब्सक्राइब करिए एंड फॉर अपकमिंग वीडियोस प्लीज हिट द बेल आइकन। थैंक्स गाइज।